अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका दोस्त, आपका फ्रेंड मोहम्मद उस्मान। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि यूपीएस से ज़ीरो फॉल्ट कैसे डिटेक्ट किया जाता है। मतलब यूपीएस से हम ज़ीरो फॉल्ट कैसे निकाल सकते हैं ताकि वो हमें आउटपुट सही दे सके। हमारे पास एक होमेज कंपनी का यूपीएस आया हुआ है जो ज़ीरो फॉल्ट दिखाता है मुसलसल, जिसमें आउटपुट वोल्टेज की डिटेक्शन आती है। तो सबसे पहले हम इस यूपीएस की चार्जिंग वाली सेक्शन चेक करेंगे ताकि मसला कहाँ से आ रहा है। जब हमारे पास किसी यूपीएस में ज़ीरो फॉल्ट आता है तो सबसे पहले हमें चार्जिंग वाला सेक्शन जो है वो चेक करना चाहिए ताकि मसला वहाँ पर है या नहीं। अक्सर जब ज़ीरो फॉल्ट आता है तो चार्जिंग सेक्शन में मसला आ जाता है। तो हम सबसे पहले ये FATs चेक करेंगे जो कि 3878 है। हम मीटर को कंटिन्यूटी पे ले आएंगे, ये अब कंटिन्यूटी पर है, और इसके बाद हम इस FATs को चेक करेंगे। तो इसकी ग्राउंड पे हम एक रख देंगे और दूसरे से हम ये ट्रेस करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि ये FAT जो है ये वाला ठीक है। इसके बाद हम ये दूसरा चेक करेंगे, ये वाली FAT भी बिल्कुल ठीक है क्योंकि ये कोई बीप नहीं दे रहा। इसके बाद हम ये IRF 740 चेक करेंगे जो अक्सर ख़राब होते हैं, इसमें अक्सर फॉल्ट आ जाता है। तो सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे, मीटर कंटिन्यूटी पर है। फिर इस दूसरे वाले को चेक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बीप लगा हुआ है। तो इसका मतलब ये है जो हमें बीप दे रहा है तो वो ये एरर दे रहा है। अब इसके बाद हम ये तीसरे वाले चेक करेंगे, ये बिल्कुल ठीक है। और अब ये वाली चेक करेंगे, यहाँ पर भी बीप दिखा रहा है, तो इसका मतलब कि ये भी शॉर्ट है। ये वाली चेक करेंगे, ये बिल्कुल ठीक है। तो सबसे पहले हम इस जो ट्रांजिस्टर लगे हुए इस ट्रांजिस्टर को हम निकालेंगे और इसके बाद हम इसमें दूसरे इंस्टॉल करेंगे। फिर चेक करेंगे कि मसला हमारा ठीक हो गया कि नहीं। तो इस ट्रांजिस्टर को हम निकालेंगे, जो मैं निकालने जा रहा हूँ। इसको हम निकालेंगे, सबसे पहले इसको निकाल देते हैं। अब इस दूसरे वाले को निकालेंगे। अब इसको चेक करते हैं आपके सामने कि ये एरर दे रहा है या नहीं। मीटर कंटिन्यूटी पर है, आप देख सकते हैं। तो ये बीप दे रहा है, इसका मतलब ये वाली ट्रांजिस्टर जो है ये शॉर्ट है। अब दूसरी वाली चेक करते हैं, ये भी बीप दे रहा है, तो इसका मतलब ये भी शॉर्ट है। अब हम इसमें दो और ट्रांजिस्टर इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले मैं इसकी सफाई कर देता हूँ। ये दो ट्रांजिस्टर हमने उठाए हुए जिसे हम चेक करेंगे।
कि ये मसला दे रहा है या नहीं। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ठीक है क्योंकि ये कोई बीप नहीं दे रहा। अब हम दूसरी वाली चेक करेंगे, ये भी बिल्कुल ठीक है, ये भी मसला नहीं दे रहा। अब हम इस ट्रांजिस्टर को इसमें इंस्टॉल करेंगे। हमारा चैनल जो है ये बिल्कुल न्यू है, तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि नई नई वीडियो जो हम बनाएंगे तो वो आप तक जल्दी पहुंच जाए। और प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। अब हमने ये ट्रांजिस्टर जो है इसमें लगा दिए गए। अब हम इसकी सोल्डरिंग करेंगे। इसकी सोल्डरिंग करेंगे और याद रहे कि ये एक दूसरे के साथ शॉर्ट नहीं होनी चाहिए, ताकि अगर एक दूसरे के साथ इसकी जो सोल्डर है अगर वो लग भी गया तो ये मसला देगा, मतलब ये वापस जला देगा। यहाँ पर SMD लगे हुए थे, एक SMD जो है इससे उड़ गई है। ये हमारे पास एक कस्टमर ने लाया है जो पहले किसी ने रिपेयर किया था। तो अब हम इसमें ये 100 ओम का रजिस्टर लगाएंगे ताकि इसकी जो ओम है वो बराबर रह सके। ये 100 ओम का रजिस्टर जो हम लगा रहे हैं, तो ये इस साइड वाले कार्ड से जो हमारे पास आउटपुट देता है, तो ये सारा काम जो ये साइड वाला कार्ड करता है। इसको हम ड्राइवर भी कहते हैं, जो हमारे पास आउटपुट में मदद देता है। अब हमने ये लगा दिया है। ये देखो, आप देख सकते हैं बीप नहीं कर रहा, बिल्कुल ठीक है। अब इसको 200 के पे हम ले आएंगे तो ये बिल्कुल ठीक ठाक काम कर रहा है। इसको अब हम चेक करेंगे। हमने इसे फ़ैन निकाला हुआ था जो हम इसमें दोबारा इंस्टॉल करेंगे ताकि ये हमारे पास फॉल्ट ना हो जाए। जब किसी फ़ैन में ख़राबी आ जाती है तब भी UPS थोड़ी देर के लिए आउटपुट दे देता है और ज़ीरो फॉल्ट हो जाता है। तो अब हम इसको चेक करा देते हैं आपके सामने। आप देख सकते हैं UPS जो है वो काम कर रहा है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास काम कर रहा है। तो हमारे पास जो UPS है वो अब स्टार्ट हो गया है। अब ये कोई मसला नहीं कर रहा। पहले ये मुसलसल ज़ीरो फॉल्ट दिखा रहा था। तो अब हम इसे चेक करेंगे। हमने पहले भी ऑन किया हुआ था,
दोबारा हम इसे ऑन करते क्योंकि वो स्क्रीन नहीं दिखा रहा था। अब ये चेक करें आप, यहाँ पर आ रहा है 233। तो इसका मतलब ये है जो हमारे पास जो यूपीएस है बिल्कुल काम शुरू कर दिया है और जो फॉल्ट था वो हमने डिटेक्ट कर लिया है और अब ये यूपीएस बिल्कुल काम कर रहा है। अब ये कि आउटपुट में कोई मसला नहीं करेगा। इसी तरह अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर ज़रूर आइए और इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।